बहुत भूखी हो रहे हैं। वो भी गेम में से देख रही है कि ये खा लिया और हमें नहीं दिया। अच्छा, ये बच्चे भी ये रहे, भाग भाग के आ रहे हैं ना। ये बहुत भूखे हो रहे हैं, इनको ना सुबह सुबह इनके लिए पराठा बनाना ज़रूरी होता है। पराठा और यखनी में चिकन, यखनी में चूर के ये लोग खाते हैं पराठा बहुत शौक से। और ये छोटे बच्चे ना ये दूध पीते हैं। और ये भी जो है ना, कैट फूड इसके लिए बहुत ज़रूरी है। इसके लिए कैट फूड का ऑर्डर किया था ना, कैट फूड अभी तक नहीं आई। कैट फूड जैसी आ जाएगी ना, कैट फूड इनको डालो, कैट फूड ये लोग शौक से खाएंगे। शाबाश। अभी बाहर भी बहुत सारी बिल्लियाँ हैं, उनको भी डालना है। ये लोग खा लें फिर उनको डालते हैं। शाबाश। खाओ और खाओ और खाओ और डालो इनको। ओके।